फ्रेंड्स, जब कभी भी हमें भूख लगती है तो कई बार आपने नोटिस किया होगा कि पेट में से एक आवाज़ आती है जिसे हम आमतौर पर गुड़-गुड़ की आवाज़ बोलते हैं। क्या आप जानते हैं इसे इंग्लिश में क्या कहेंगे? इसे इंग्लिश में या तो हम स्टमक ग्रॉलिंग कहेंगे या फिर हम इसे बाउल साउंड कहेंगे। आइए सेंटेंस में समझते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कहना चाहते हैं कि मेरे पेट से गुड़-गुड़ की आवाज़ आ रही है, तो आप कहेंगे माई स्टमक इज़ ग्रॉलिंग, माई स्टमक इज़ ग्रॉलिंग। या फिर सेकंड है बाउल साउंड, देयर इज़ अ बाउल साउंड, द बाउल साउंड इज़ कमिंग फ्रॉम द स्टमक। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल।